वेलकम बैक टू माय चैनल। और मैं आपको आज ऐसे ऐप के बारे में बताने वाला हूँ जिससे आप अपनी वॉलपेपर्स बदल सकते हैं। कई लोगों के मोबाइल में वॉलपेपर्स मतलब थीम्स नहीं होती, तो इस थीम्स के लिए और कॉल रिंगटोन के लिए मैं आपके लिए एक ऐसी ऐप लेके आया हूँ जिससे आप अपने मोबाइल में थीम्स लगा सकते हैं। इसका नाम है जज, और ये जाके आपको आराम से प्ले स्टोर पर मिल जाएगी। तो आपको जाना है प्ले स्टोर पे। तो हाँ गाइस, हम आ चुके हैं प्ले स्टोर पे और यहाँ पे आपको सर्च करना है ZEDGE जज, और यही आपको डाउनलोड करना है। ये हो गई। अब यहाँ से देख सकते हैं आप, ये रिलोडिंग हो रही है अभी। अब यही देख सकते हैं आप गाइस। यहीं पे अपनी वीडियो को एंड करता हूँ और टेक केयर एवरीवन एंड बाय बाय।